हमारी कार यहाँ पे फंस चुकी है। अब इसको हम घुमाने वाले हैं ये काफी लंबे चौड़े जंगल के अंदर। वाह, ये देखो हमारी कार कितनी ही भयंकर है, ये कितनी ऊंचाई पर चढ़ जाती है। ओ नो, ये देखो, वाह, बच्चों के लिए बहुत ही शानदार कार है ये तो यहाँ पे फंस गई है। टायर भी घूम रहे हैं, कितनी खतरनाक तरीके से टायर घूम रहे हैं। ओ नो, इसकी तो लाइटें भी जल रही हैं। वाह, ये चारों तरफ घूम रही है ये कार, ये कितनी शानदार है। इसको हम यहाँ पे निकालने वाले की कोशिश कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा घुमा फिरा के ये हमारी निकल रही है कार बहुत ही खतरनाक तरीके से। वाह, कितनी शानदार है। ओ नो, वो देखो बच्चों, ये टीले के ऊपर चढ़ चुकी है, कितनी शानदार लग रही है। वाह, ये देखो बच्चों, ये यहाँ पे इसको निकाल रही वाले हैं। ये यहाँ पे काफ़ी तेजी से टायर घूम रहे हैं लेकिन फंस गई है, निकल नहीं रही है। अब हम इसको रेस में चढ़ाने वाले हैं, वापस लेकर के अब रेस में लेने वाले हैं। काफ़ी तेज हैं, ये काफ़ी दम लगा रही है लेकिन फिर भी फंस चुकी है। ओ, ये देखो, ये पीछे की तरफ हम इसको घुमा के लेके आए हैं, ये यहाँ पर निकल चुकी है। वाह, कितनी शानदार है, ये तो चढ़ाई को भी चढ़ जाती है। बहुत ही मोस्ट पावरफुल कार है, जो कि देखिए यहाँ पर कितनी शानदार चल रही है। आपने बच्चों ऐसी कार कभी नहीं देखी होगी, जो कि एक रिमोट कंट्रोल से चलती है। ये कितनी शानदार है। वाह, इसके टायर तो फंस चुके हैं, अब क्या करें। अब हम इसको बैग ले लेते हैं, यही बहुत ही शानदार आइडिया है। पीछे की तरफ थी हमारी मॉन्स्टर गाड़ी खड़ी हुई है, जिससे ये ठुक ना जाए। वाह, अब हम इसको पीछे के ले गए, ये तो ठुक गई। ओ नो, अब क्या करेंगे। अब हम इसको निकालने की कोशिश कर रहे हैं, ये निकल गई है, कितनी शानदार है। वाह।